Good morning, student. Hope so you are fit and fine at your home. Today we going to start our unit 2, chapter number 1, stress management and its technique. So today we will discuss stress management. So there are topic: meaning of stress management, symptom of stress management, importance of stress management and stress management techniques we will discuss here. So students, what is the stress? So how can react due to stress? Now what do you mean by stress? Stress ke kya kya reasons ho sakte hain? Your body and your stress may be study reason, may be exam reason, may be any work, may be any family reason, or I can't define so many reason of stress. We have categorized mental, physical, emotional stress. Okay, so what is the stress? Stress is a body reaction of change that require the adjustment. The body react to this change with physical, mental and emotional response. When people feel stressed by the something, their body react by the releasing chemical into the blood. Means जो हमारी body है वो कुछ chemical release करती है when we feel stressed. So what is a stress? Stress is a body reaction to any change that require an adjustment or response. Okay, so what are the causes of stress? There are so many causes of stress: environmental, health problem, thoughts, family illness, job pressure, financial issue, relationship and busy schedule. So we have many reason of stresses. So now we will discuss here mainly two types of stress: external factor and internal factor. External factor, physically environment, such as the fluctuating climates. Fluctuating means जो हमारा वातावरण है, environment है, वो up hot और cold होता है. तो that condition, you job or home, your relationship with other, means they are also external region. Next is physiological, such as the mental, emotional disorder, including depression and anxiety, phobia and panic attack, also our physiological stress. Logical situation, such as peer pressure, strict teacher, quarrelsome friend, means हो सकता है कि कोई peer pressure भी हो हमारा, कोई स्ट्रिक्ट टीचर की वजह से भी हमें प्रेशर रहता है कि काम का प्रेशर है. क्वेरलसम फ्रेंड मीन्स हमारे फ्रेंड्स में अगर आपस में झगड़ा हो गया तो उसकी वजह से भी हमें प्रेशर या स्ट्रेस हो सकता है. इंटरनल फैक्टर, सम आर द इंटरनल फैक्टर सच एज द लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी की वजह से भी आप में स्ट्रेस हो सकता है. इलनेस, लो सेल्फ एस्टीम, पुअर सेल्फ इमेजेस. इंटरनल फैक्टर ऑफ डिटरमाइन योर बॉडी ability to respond and deal with the external stress. Okay, these are the internal factor. Now we will discuss here importance of the stress management, means कि हमें क्यों importance है stress को management करने की. First is, stress management allow a person to react positively and stressful सिचुएशन, मीन्स जो स्ट्रेस मैनेजमेंट है हमें अलाउ करता है कि हम हर सिचुएशन में पॉजिटिवली फील करें. नेक्स्ट इज, इट प्रोवाइड अ वे टू मेजर द डिफरेंट लेवल ऑफ स्ट्रेस. ये हमें प्रोवाइड कराता है कि हम कोई भी डिफरेंट लेवल है, इमोशनल स्ट्रेस था हमारा, वर्क प्रेशर स्ट्रेस था, बिहेवियरल स्ट्रेस था, तो एवरी लेवल ऑफ स्ट्रेस वी कैन मेजर. इट हेल्प टू आइडेंटिफाई द डिस्टिंक्ट स्ट्रेसर. हम अलग अलग डिफाइन कर सकते हैं स्ट्रेसर को, विच कैन बी आइदर गुड और बैड. वो गुड भी हो सकता है और बैड भी हो सकता है. इट हेल्प टू ब्रिंग अबाउट द हेल्दी चेंज इन वन परसेप्शन ऑफ इवेंट, पीपल एंड सिचुएशन. मीन्स ये हमें हेल्प करता है हेल्दी चेंज को अडोप्ट करने में. ठीक है, आफ्टर सक्सेसफुली रिकोगनाइजिंग द स्ट्रेसर
सक्सेसफुली अगर हम स्ट्रेस को रिकॉग्नाइज कर लेते हैं कि हमें किस टाइप का स्ट्रेस है, तो स्ट्रेस मैनेजमेंट प्रोवाइड द प्रैक्टिकल मेजर टू टारगेट दोज स्ट्रेसर. ओके, इस टाइप के स्ट्रेसर्स को मेजर करने के लिए आपकी हेल्प करता है. नाउ नेक्स्ट इज स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक्स. मीन्स वाई वी नीड द स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक, और द स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक्स क्या होती है. स्ट्रेस इज एन ऑटोमेटिक रिस्पॉन्स ऑफ द नर्वस सिस्टम टू एनी थ्रेट्स, चैलेंज और प्रॉब्लम्स. ओके, आवर बॉडी इज ऑक्यूपाइड विद अनैचुरल फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स. सो यू सी इन दिस पिक्चर ड्यूरिंग द स्ट्रेस व्हाट हैपन इन आवर बॉडी. आवर बॉडी में क्या क्या होता है, केमिकल और फिजिकल चेंजेस होते हैं माइंड में. एड्रेनालाइंस एंड कोरेस्टोल जो हमारा है वो इंक्रीज हो जाता है अगर हमें स्ट्रेस होता है तो. मसल टाइटन हो जाती हैं, हार्ट पाउंड्स फास्टर हो जाती हैं, ब्लड प्रेशर राइज होता है, ब्रीथ क्विक होता है, सेंस बिकेम शार्पनर हो जाता है, तो स्ट्रेंथ और स्टेमिना भी इंक्रीज होता है. बट स्ट्रेस से क्या ये चीज़ें तो इंक्रीज भी होती हैं हमारी, पर कुछ चीज़ें ये तो हमारे लिए अच्छा है. मैंने पहले ही बताया स्ट्रेस इज़ नथिंग बट इफ़ इट ओवर देन दैट इज द वेरी पेनफुल. ओके, सो नाउ नेक्स्ट इज स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक्स. व्हाट आर द स्ट्रेस मैनेजमेंट टेक्निक्स वी फॉलो. फर्स्टली फिजिकल एक्सरसाइज, योगा, मेडिटेशन, वैकेशन विद द फ्रेंड एंड फैमिली, टेकिंग नेचर वॉक्स. दीज थिंग वी अडोप्ट इन आवर लाइफ, देन वी कैन मैनेज आवर स्ट्रेस, एनी काइंड ऑफ स्ट्रेस. सो नेक्स्ट इज वी डिस्कस इन डिटेल. फर्स्ट इज फिजिकल एक्सरसाइज हेल्प टू रिलीज द एंडोमॉर्फिन्स. एंडोमॉर्फिन्स मीन्स जो आपकी ब्रेन से जो केमिकल रिलीज होता है उसको रिलीज करने में आपकी हेल्प करता है. नेक्स्ट इज एक्सरसाइज मेक अ पर्सन स्टडी एंड हेल्प हिम टू ट्रैकल स्ट्रेसफुल सिचुएशन पॉजिटिवली. मीन्स ये एक्सरसाइज जो हम एक्सरसाइज करते हैं उससे क्या होता है कि हम स्ट्रेस को सक्सेसफुली और पॉजिटिव वे में टैकल कर सकते हैं. नेक्स्ट इट इम्प्रूव द स्टेट ऑफ बॉडी एज अ फिट बॉडी इज ऑलवेज एबल टू मैनेज स्ट्रेस इन बेटर मैनर. मीन्स जो हमारी बॉडी है इससे क्या रहती है, फिट रहती है और एवरी टाइप्स ऑफ स्ट्रेस इट कैन मैनेज. इट कैन हेल्प द बोल्ड कॉन्फिडेंस एंड सेल्फ एस्टीम. ये आपने आपके अंदर कॉन्फिडेंस और एस्टीम्स को बिल्डअप करती है. नाउ नेक्स्ट इज योगा. योगा इज कंसाइडर टू बी द फिटनेस लिगेसी ऑफ इंडियन कल्चर. मीन्स योगा का हमारे इंडियन कल्चर में बहुत ही महत्व है. फर्स्ट इज रिडक्शन इन स्ट्रेस लेवल, साउंड स्लीप, सेंस ऑफ हैप्पीनेस, रिमूवल ऑफ डिफरेंट अलाइनमेंट फ्रॉम द बॉडी, एनेबल टू फोकस ऑन द प्रेजेंट, इमोशनल कंट्रोल आवर सेल्फ. मीन्स जब हम योगा करते हैं रिडक्शन द स्ट्रेस लेवल ऑटोमेटिकली ही डाउन हो जाता है. साउंड स्लीप मीन्स हमें नींद अच्छी तरह से आती है. सेंस ऑफ हैप्पीनेस, इससे अगर हम योगा करते हैं डेली तो हमें कुछ हैप्पीनेस फीलिंग आती है. रिमूवल ऑफ ऑल डिफरेंट अलाइनमेंट फ्रॉम द बॉडी, जो डिफरेंट टाइप के अलाइनमेंट हो जाते हैं, छोटी छोटी थकान हो जाती है, कहीं से पैर दुख रहा है, हमारे कोई मसल वीक हो गए हैं, तो उस चीज़ को ये रिमूव करता है. इनेबल टू फोकस द प्रेजेंट मीन्स ये आपको जो फोकस करना है जिस सिचुएशन पे उसको इनेबल कराता है. इमोशनल कंट्रोल आवर सेल्फ, ये हमारे अगर इमोशनल कंट्रोल्स इमोशंस पे कंट्रोल के लिए हेल्पफुल है. ओके, सो दिस सम आर द योगा एक्सरसाइजेस. नाउ नेक्स्ट इज मेडिटेशन.
मेडिटेशन हेल्पिंग द इंडिविजुअल फोकस ऑन द प्रेजेंट, मीन्स जो मेडिटेशन है वो इंडिविजुअल फोकस करवाता है, प्रेजेंट करवाता है, मीन्स हमें अपने आप से मिलाता है. बिल्डिंग द ट्रेड सच एज द टॉलरेंस, क्रिएटिविटी एंड इमेजिनेशन, ये हमारी जो टॉलरेंस पावर होती है, क्रिएटिविटी होती है और इमेजिन करने की जो शक्ति है उसको इंक्रीज करता है. हेल्प टू चेंज द पर्सपेक्टिव ड्यूरिंग द डिफ़िकल्ट सिचुएशन, ये हमारी हमारे जो पर्सपेक्टिव्स होते हैं, जो हमारी धारणाएं बनी होती हैं, उसको डिफ़िकल्ट सिचुएशन में भी चेंज करने के लिए हेल्पफुल करता है. नेक्स्ट इज़ प्रोवाइडिंग द स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ मोटिवेशन एंड रिड्यूसिंग द नेगेटिव फीलिंग, ये आपको स्ट्रॉन्ग सेंस प्रोवाइड कराता है, मोटिवेशन देता है, रिड्यूस द नेगेटिव फीलिंग और नेगेटिव फीलिंग को रिड्यूस करता है. डेवलपिंग अ सेंस ऑफ सेल्फ अवेयरनेस, हमारे अंदर जो अवेयरनेस की जो वो होती है, सेंस होती है, उसको डेवलप करता है. नाउ नेक्स्ट इज वेकेशन विद फ्रेंड एंड फैमिली, मीन्स अगर हम वेकेशन पे जाते हैं अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ तो व्हाट थिंग हैपन इन आवर लाइफ. फर्स्ट इज इट ऐड द वैरायटी ऑफ लाइफ, मीन्स जब हम बाहर जाते हैं, कहीं पे भी बाहर जाते हैं, तो हमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें सीखने को मिलती हैं, ठीक है. नाउ नेक्स्ट इज क्रिएट द मेमोरेबल मोमेंट्स, मीन्स एक मेमोरेबल मोमेंट्स जो होते हैं, याददाश्त जो होते हैं, वो अच्छी याददाश्त क्रिएट करने में हेल्प करता है. नाउ नेक्स्ट इज हेल्प टू डेवलप द वेरियस हॉबीज लाइक फोटोग्राफी, राइटिंग, पोइट्री एक्सेट्रा. जब हम कहीं भी किसी भी प्लेस पे जाते हैं और वहाँ की खूबसूरती को देखते हैं तो उससे हमें फ़ोटोग्राफ लेने का मन करता है, तो फोटोग्राफ में जो सीन है उसको कैप्चर करना हमें आता है. पोइट्री करने का मन करता है, मतलब उससे रिलेटेड हम कुछ लिख सकते हैं. नेक्स्ट इज डेवलप अ सेंस ऑफ क्रिएटिविटी, सेल्फ इंस्पायरेशन एंड सोशलाइजेशन, ये हमारे अंदर सेंस क्रिएट करता है. सेल्फ इंस्पायरेशन मीन्स हमें कुछ ऐसा वहाँ पे मिल जाता है जिससे हम सेल्फ इंस्पायर होते हैं, और सोशलाइजिंग मीन्स अपनी चीज़ों को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है, कैसे मैनेज करना है, वो हम सब आउटसाइड से ही सीखते हैं. नेक्स्ट इज फोस्टर फीलिंग ऑफ यूटिलिटी, इंटीग्रिटी एंड द कॉरपोरेशन, ये हमारी यूनिटी, इंटीग्रिटी और कॉरपोरेशन की फीलिंग को डेवलप करता है. ओके, सो नाउ नेक्स्ट इज आवर टेकिंग नेचर वॉक, मीन्स नेचर की वॉक अगर हम लेते हैं, नेचर की वॉक मीन्स खुले वातावरण में घूमना, दैट इज़ द नेचर वॉक. सो व्हाट हैपन व्हेन वी टेकिंग नेचर वॉक, इट काम अ टर्बल माइंड्स, मीन्स हमारा जो टर्बल में माइंड फंसा होता है, माइंड में बहुत सारे थॉट्स आते हैं और कई बार थॉट्स नेगेटिव होते हैं और कई बार पॉजिटिव होते हैं, तो उस सिचुएशन में अगर हम नेचर वॉक करते हैं तो ऑटोमेटिकली जो हमारा माइंड टर्बल में आ चुका होता है वो काम डाउन हो जाता है. नेक्स्ट इट इम्प्रूव द पॉजिटिविटी एंड मेंटल वेलबींग्स, ये हमारी पॉजिटिविटी को और मेंटल हेल्थ को ठीक करता है. इट हेल्प बोथ अ सेंस ऑफ क्रिएटिविटी, मोटिवेशन एंड स्ट्रेंथ, ये हेल्प करता है, ठीक है. नेक्स्ट इज इट इंट्रोड्यूस द बेसिक क्वालिटी ऑफ लिविंग इन हारमोनी एंड पीस एंड कॉरपोरेशन, ये हमारी हेल्प करता है. बेसिक क्वालिटी ऑफ लिविंग, लिविंग की जो रहने की जो एक बेसिक क्वालिटी है उसको उसके लिए बहुत अच्छी सीख देता है, जो कि नेचर है. नेचर में सभी इकट्ठे मिल के रहते हैं पर पीसफुली हैं, आपस में क्वेरलिंग नहीं होती वहाँ पे. ओके, नाउ नेक्स्ट इज होप सो यू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक स्टूडेंट्स, इट्स अ स्ट्रेस मैनेजमेंट टैक्स वी हैव डिस्कस हेयर. व्हाट इज द स्ट्रेस मैनेजमेंट techniques and causes of stress. So hope so you understand all the topic. Thank you, have a nice day.